सभी गोपियां और सभी ग्वाल, सिर्फ गोपियां ही नहीं, ग्वाल भी ऐसे ही प्रेम करते हैं। उनका प्रेम और भी ज्यादा है भगवान से। दिन भर भगवान के साथ गाय चराते हैं, अनेकों प्रकार के स्वांग रचते हैं। कभी बलराम जी को राजा बना देते हैं और सभी ग्वाल बाल प्रजा बनते हैं। कभी कृष्ण को राजा बना देते हैं, कभी श्री दामा को राजा बना देते हैं। इस प्रकार से अनेक प्रकार की खेल खेलते हैं भगवान। और उसमें भगवान की अद्भुत लीला तो ये है कि भगवान कभी भी जीतते नहीं हैं, वो हमेशा हारते हैं खेल में। जानते हैं क्यों? अगर बाजी लगी है तो बाजी में भगवान हमेशा हार जाते हैं। क्यों? क्योंकि जो सामने का सखा है उसे लगे मैं ही बलवान हूं। और ये सभी को पता भी है कि कृष्ण बलवान है, जो इतने बड़े बड़े राक्षसों को ऐसे मसल देता है, वो भला खेल में हारने वाला है। परंतु नहीं, भगवान हमेशा खेल में हारते हैं। और यही कारण है कि जो उन्हें हराता है भगवान से अत्यंत प्रेम करता है, अत्यंत स्नेह करता है। उसे ऐसा लगता है कि मुझे खुश करने के लिए कन्हैया मुझसे हार रहा है। जो जीतता है कोशिश करता है कि मैं हारूं, लेकिन उससे भी चतुर तो कृष्ण हैं, हार जाते हैं। और उनका प्रेम भगवान के लिए और अत्यधिक है, अत्यंत बढ़ता जाता है दिन पर दिन। ऐसा स्वामी कहाँ मिलेगा, ऐसा सखा कहाँ मिलेगा जो आपको हमेशा जीत ही देता हो। श्री सुखदेव जी कहते हैं, परीक्षित, ये जीवन का एक बड़ा ही गोपनीय सूत्र है, मंत्र है कि अगर तुम किसी से प्रेम करते हो, किसी से स्नेह करते हो, किसी को तुम समर्पित हो और उससे तुम हारना सीख जाओ, तो जीवन में तुम्हें कभी भी कष्ट नहीं आएगी और न तुमसे प्रेम करने वाले को कष्ट आएगी। जो तुम्हारा प्रेमी होगा वो तुम पे जान न्यौछावर करता रहेगा, सदैव तुम पे अपना न्यौछावर देता रहेगा। इसी सूत्र को जगत के लोग नहीं जानते। प्रेम तो करते हैं लेकिन प्रेम नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि उनका प्रेम स्वार्थ का होता है, इसलिए तो हमेशा जीतना चाहते हैं। संसार के लोगों का, संसार के जीवों का प्रेम स्वार्थ पे टिका हुआ है, अहंकार पे टिका हुआ है। इसीलिए वो छोटे से छोटे बात में भी जीत हासिल करना चाहते हैं। हमेशा गलती देखना चाहता है वो और गलती ठहराता है वो। यही कारण है कि यहाँ पे प्रेम तो है लेकिन समर्पण बिल्कुल भी नहीं है। श्री सुखदेव जी कहते हैं, परीक्षित, प्रेम का मतलब तो समर्पण होता है।
और समर्पण का मतलब है जो है वो तू है, मैं तो अकिंचन हूँ।